अगर आप बार बार हिचकी आने से परेशान हैं तो अपनाएं ये नुस्खे, तुरंत मिलेगा आराम। ऐसा माना जाता है कि जब हमें कोई याद करता है तो तब हमें हिचकी आती है, लेकिन हिचकी के पीछे वैज्ञानिक कारण होता है, हमारे शरीर में डायफ्राम का सिकुड़ना। हिचकी आना एक सामान्य समस्या है। ऐसा माना जाता है कि जब हमें कोई याद कर रहा होता है तो हमें हिचकी आने लगती है, लेकिन हिचकी के पीछे वैज्ञानिक कारण होता है, हमारे शरीर में डायफ्राम का सिकुड़ना। छाती को पेट से अलग करने वाली मांसपेशी यानी कि डायफ्राम सांस लेने की प्रक्रिया में अहम रोल निभाती है। ऐसे में इसका सिकुड़ना हिचकी का प्रमुख कारण होता है। इसके अलावा भी हिचकी के कई कारण होते हैं, जैसे अधिक मात्रा में तीखा खा लेना, ज़्यादा मात्रा में शराब पी लेना, या फिर जल्दी जल्दी भोजन नहीं करना। कभी कभी हिचकी हमें काफ़ी परेशान करती है। ऐसे में आप कुछ छोटे मोटे उपाय आजमाकर इससे छुटकारा पा सकते हैं। अगर इन उपायों को आजमाने के बाद भी हिचकी से छुटकारा नहीं मिलता है तो आप डॉक्टर से संपर्क जरूर करें। हिचकी से छुटकारा पाने के उपाय। पहला, नींबू से हिचकी को रोका जा सकता है। जब भी कभी आपको हिचकी आती है, नींबू के 1 चम्मच ताजे रस में 1 चम्मच शहद मिलाकर चाट लें, इससे हिचकी बंद हो जाएगी। दूसरा, हिचकी रोकने का एक सरल तरीका यह भी होता है कि अपनी सांस को लंबा खींचकर उसे कुछ सेकंड के लिए रोक कर रखें। ऐसे में फेफड़ों में जमा कार्बन डाइऑक्साइड को जब डायफ्राम बाहर निकालेगा तो हिचकी आना बंद हो जाएगा। तीसरा, सिरके का खट्टा स्वाद हिचकी को रोकने में कारगर होता है। जब भी कभी हिचकी आए, 1 चम्मच सिरके का सेवन करें, तुरंत राहत मिलेगा। चौथा, हिचकी आने पर आप पानी में थोड़ा सा नमक मिलाकर 1 या 2 घूंट पी लें, इससे हिचकी में तुरंत आराम मिलेगा। 1 चम्मच चीनी हिचकी को रोकने का अचूक उपाय है। जब भी कभी आपको हिचकी आती है, आप इस उपाय को आजमा सकते हैं। छठा, 2 या 3 काली मिर्च के दाने लेकर उसमें थोड़ी मिश्री मिलाएं। अब इसे चबाकर इसका रस चूसते रहें। यह उपाय हिचकी के सबसे कारगर उपायों में से एक है।